तो दोस्तों, कैंप फायर कुकिंग इन अनदर वर्ल्ड के एपिसोड 2 का नाम होता है साइलेंट फैमिलियर इज अ लिविंग लेजेंड। तो एपिसोड 2 के शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि मुकुदा और उसकी टीम दूसरे किंगडम के बॉर्डर पर पहुंच जाते हैं। वो बातें कर रहे होते हैं कि तभी वो लोग मुकुदा को बताते हैं कि हम लोग फेल को सीधे सीधे अंदर लेके नहीं जा सकते, हमें पहले किंगडम से फेल को अंदर ले जाने की परमिशन मांगनी होगी। फेल के पास किंगडम को अकेले ही डिस्ट्रॉय करने की पावर्स है, इसीलिए वहाँ के लोग फेल से काफ़ी ज़्यादा डरते हैं। हम फेल को बिना उनकी परमिशन के उनके किंगडम में नहीं ले जा सकते। ये सब सुनने के बाद वो थोड़ी देर के लिए वहाँ पर रेस्ट करने के लिए रुक जाते हैं। वहीं पर रुकने के बाद मुकुदा भी अपना कुछ खाना बनाने के लिए अपने आइटम बॉक्स से स्टोव और सारा सामान निकाल लेता है, लेकिन उस मुकुदा के पास मीट काफ़ी कम होता है। तभी फेल वहाँ पर आ जाता है और कहता है कि मुझे भी मीट खाना है, लेकिन मुकुदा कहता है कि हमारे पास थोड़ा सा ही मीट है, अगर तुम्हें चाहिए तो तुम खुद अपने लिए शिकार करके लाओ। ये सुनते ही फेल छलांग लगाता है और जंगल में चला जाता है। बाकी सब उसके टीममेट्स सोचते हैं कि मुकुदा ने तो फेल को ऑर्डर ही दे दिया। इस ऑर्डर देने के बाद जट से थोड़ी ही देर बाद मुकुदा एक बड़े से रॉक बर्ड को पकड़ के लाता है। वह उस मुकुदा के टीममेट्स कहते हैं कि ये तो बी रैंक मॉन्स्टर है, हमें भी इसे पकड़ने में काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होती है। सभी लोग उस मॉन्स्टर से मीट निकालने के बाद मुकुदा को दे देते हैं। मुकुदा मीट को लेकर रोस्ट करने लग जाता है और मीट को रोस्ट करने के बाद मुकुदा अच्छे से उस पर सॉस डालने लग जाता है। सॉस और मीट डालने के बाद मीट तैयार हो जाता है। मुकुदा सबको आवाज़ दे देता है कि तुम्हारा खाना तैयार है। सभी लोग काफ़ी जोश में खाना खाने के लिए चले आते हैं। मुकुदा सबको खाना सर्व करता है। तभी फेल कहता है कि मेरा खाना कहाँ है। मुकुदा कहता है कि तुम्हारा खाना बनाने में टाइम लगता है, इसीलिए तुम रुक जाओ। तब फेल भी मान जाता है। मुकुदा एक एक डिश बनाकर फेल को धीरे धीरे से परोसता है। खाना खाने के बाद फेल को खाना बहुत पसंद आता है। अब खाना खाने के बाद सब किंगडम की तरफ देख रहे होते हैं। तभी मुकुदा को किंगडम के सारे सोल्जर्स दिखते हैं। इसको सभी लोग किंगडम के सोल्जर्स को देख के समझ जाते हैं कि ये सब फेल की वजह से है। टीम का कैप्टन मुकुदा को कहता है कि मैं आगे जाके कुछ सारी बातें संभाल लूँगा। मैं उन सैनिकों को बता दूँगा कि हम कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। फिर भी वहां पर जाने के बाद सभी लोग फेल को और मुकुदा की पूरी टीम को घेर लेते हैं। मुकुदा उन्हें समझाने की कोशिश करता है कि हम कोई दुश्मन नहीं है, हम आपको कोई तकलीफ नहीं पहुंचाना चाहते। इसी बीच मुकुदा भी फेल को समझा रहा होता है कि तुम्हें अंदर जाकर किसी भी तरह की तकलीफ नहीं पहुंचानी है। तो वहाँ उस आर्मी के एक कमांडर मान जाते हैं और उसे अंदर आने देता जाता है। लेकिन अंदर आने के बाद मुकुदा के पास कोई भी तरह का गिल्ड कार्ड ही नहीं होता, इसलिए मुकुदा को 5 गोल्ड कॉइन देकर अंदर घुसने की परमिशन मिल जाती है। लेकिन अंदर घुसने के बाद भी मुकुदा उसी सोच में होता है। किंगडम के अंदर घुसते ही सभी लोग काफ़ी रिलैक्स महसूस करते हैं। मुकुदा भी अपनी दुकान खोलने के बारे में सोच रहा होता है। तभी वो सारे मेंबर्स के साथ डिस्कस करता है कि मुझे भी मेरे मर्चेंट गिल्ड में अपना नाम लिखा लेना चाहिए और मर्चेंट गिल्ड कार्ड अपना लेना चाहिए। तभी उस किंगडम के विलेज में जाने के लिए भी मुकुदा को फिर से पैसे देने पड़ते हैं। इस बात पे फिर से मुकुदा काफ़ी दुखी हो जाता है। तभी वहाँ पर एक आदमी आ जाता है, मोटा सा, जो कहता है कि आपको हमारे मर्चेंट से मिलना होगा, यानी कि एक बड़े ऑफिसर से मिलना होगा। तभी फेल कहता है कि क्या तुम
उससे क्या तुम मेरी ताकतों पावर का गलत इस्तेमाल करने के लिए मुकोदा को फंसाना चाहते हो? तो अगर ऐसा करना चाहते हो तो सोच लेना तुम्हारी टक्कर मेरे से है। तो यह सुनकर वो आदमी भाग जाता है। तभी मुकोदा फेल से कहता है कि तुम्हें ऐसा बिहेवियर नहीं करना चाहिए। फेल कहता है कि कोई टेंशन मत लो, क्योंकि उन्हें मुझे हराने के लिए किसी ड्रैगन को समन करना पड़ेगा। तभी वो वहाँ पर उस टीम का लीडर आके एस्कॉर्ट मिशन का साइन ले लेता है, जो उस किंगडम से इस किंगडम में आने के लिए ये एस्कॉर्ट मिशन मुकोदा ने हायर किया था। अगर आपने नहीं देखा तो पिछले एपिसोड में देख लीजिए, चैनल पर अवेलेबल है। जैसे जैसे वो मार्केट से घूम रहे होते हैं, मुकोदा और फेल को सारे लोग घूर घूर कर देख रहे होते हैं। यहाँ तक कि जब मुकोदा मर्चेंट गिल्ड में जाकर रजिस्टर करवा रहा होता है, तभी भी सारी मर्चेंट गिल्ड के बारे में सारे और रैंक्स के बारे में सारे एक्सप्लेनेशन मुकोदा को दे देती है। मुकोदा बाहर आकर फेल को कहता है कि चलो अब थोड़ा सा डिनर कर लेते हैं। मुकोदा बाहर आकर मीट के स्लाइसेस कर देता है, पर मुकोदा के मन में कुछ ऑलरेडी चल रहा होता है। मुकोदा राइस खाना चाहता है, जो इस दुनिया में नहीं मिलता। इसलिए मुकोदा अपने ऑनलाइन शॉपिंग स्टोर से शॉपिंग करके राइस मंगा लेता है। फेल भी ये सब देख रहा होता है, लेकिन मुकोदा के मन में कुछ और ही चल रहा होता है। मुकोदा मीट को रोस्ट करता है और उस मीट पे अलग अलग तरह का सॉस डालता है। जो पहले गार्लिक फ्लेवर का सॉस मुकोदा डालता है, वो फेल को काफ़ी पसंद आता है। फेल और मांगता है, तो मुकोदा हर प्लेट पे अलग अलग टेस्ट का सॉस डालकर फेल को खिलाता है। फेल को भी वो बहुत पसंद आता है। अलग अलग फ्लेवर डालने के बाद मीट का टेस्ट काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, जो फेल को बहुत पसंद आता है। फेल कहता है लेकिन सारे अच्छे थे, लेकिन पहला वाला सबसे अच्छा था। फिर मुकोदा अपने लिए राइस निकालता है और अपना अलग से खाना खा रहा होता है, यानी कि वो काफ़ी खुश भी हो रहा होता है, क्योंकि मुकोदा ने मीट सब फेल को खिला दिया और थोड़ा बचा राइस वो मुकोदा खा रहा होता है। लेकिन फेल कहता है कि मुझे भी वो चाहिए। तब मुकोदा फेल को भी थोड़ा सा प्रोवाइड कर दे। खाना खाने के बाद मुकोदा इन में आकर सो जाता है। अगले दिन मुकोदा मर्चेंट गिल्ड में जाकर कुछ चीज़ें बेचने की कोशिश करता है, लेकिन वो चीज़ें देखने के बाद गिल्ड मास्टर मुकोदा को बुला लेता है। मुकोदा से वो पूछते हैं कि ये तुमने कहाँ से लिया, लेकिन मुकोदा बताता नहीं है कि उसने शॉपिंग स्टोर से लिया था। मुकोदा ने ये 5 ब्रॉन्ज कॉइन्स के बदले लिया था, लेकिन गिल्ड मास्टर उसे उसके बदले 17 गोल्ड कॉइन देने को तैयार था, क्योंकि वो बहुत क्वालिटी वाला प्रोडक्ट था। अब मुकोदा एडवेंचर गिल्ड में रजिस्टर करने के लिए जाता है, लेकिन इस बार मुकोदा फेल को अपने साथ नहीं ले जाता। तो वहाँ की जो सेक्रेटरी है वो कुछ अच्छा बिहेव नहीं करती मुकोदा के साथ। फिर भी मुकोदा अपना गिल्ड कार्ड लेके मिशन सेलेक्ट करने निकल जाता है। वो एक हर्ब कलेक्ट करने का मिशन ले लेता है और मुकोदा के साथ बाहर निकल जाता है हर्ब कलेक्ट करने के लिए। लेकिन यहाँ पर फेल को फिर से भूख लग जाती है, तो मुकोदा फेल के लिए फिर से खाना बना देता है। फेल के खाना खाते वक्त मुकोदा उसका स्टेटस चेक कर रहा होता है। लास्ट सीन में हमें दिखाया जाता है कि मुकोदा के टीममेट्स कच्चा और काफ़ी बेस्वाद खाना खा रहे होते हैं और खाना खाते वक्त वो मुकोदा को मिस कर रहे होते हैं। इसी के साथ हो जाता है ये एपिसोड यहीं पर एंड। और वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। अगले वीडियो के लिए बेल आइकन ऑन कर देना। थैंक यू सो